तो आज मैं बताऊंगा डेल लैपटॉप की जो रैम होती है उसको कैसे निकालें और कैसे लगाएं। डेल लैपटॉप की रैम देख सकते हो यहाँ पर होती है। निकालने के लिए बस उंगली से कनेक्टर को प्रेस करें कुछ इस तरीके से। उसके बाद में हाथ से निकाल लें। अब सीधी बात आती है रैम को कैसे लगाएं। रैम को जो है खांचे में लगाएं और उंगली से जो है प्रेस करें। जैसे ही प्रेस करोगे रैम जो है लग जाएगी। इसी तरीके से रैम को जो है निकालते हैं और साथ में लगाते हैं। रैम बाई कर सकते हो, फ्लिपकार्ट से टैग कर दी है इसी वीडियो में। वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।